पता है मैंने अल्लाह से पूछा कि या अल्लाह मुझे तेरी मदद कैसे मिलेगी। तो पता है जवाब आया कि तुम सब्र और नमाज से मदद लिया करो। और फिर मैंने पूछा कि या अल्लाह मैं बहुत गुनहगार हूं। तो पता है क्या जवाब आया कि तुम अल्लाह की रहमत से मायूस मत हो, वो तुम्हारे सारे गुनाहों को बख्श देने वाला है। और फिर मैंने पूछा कि या अल्लाह मैं बहुत अकेला हूं। तो पता है अल्लाह ने क्या इरशाद फरमाया कि बेशक हम तुम्हारी शहरक से भी ज्यादा करीब हैं। और फिर मैंने पूछा कि या अल्लाह मेरे दिल में सुकून नहीं है। तो जवाब आया कि बेशक अल्लाह ने दिलों का सुकून उसके जिक्र में रखा है।